So now, we have just talked about the constituent particles. And now we are going to talk about the collection of constituent particles. Okay? Before getting on with the collection of constituent particles, let us understand a very specific term. Okay? You had heard of a term called mass? Sunaiye na? Phir ek aur term hai jise kehte hain amount. Dono term suniye. Can anybody please give me the difference between the two? The amount is the number of substances present and mass is the weight. केमिस्ट्री एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है. फालतू के मीन में एक नहीं निकाले जाते केमिस्ट्री के अंदर. एज फार एज केमिस्ट्री इज कंसर्न्ड, मास एंड वेट आर एग्जैक्टली द सेम. रिमेंबर दैट. केमिस्ट्री के अंदर मास और वेट में डिफरेंस नहीं किया जाता. वी कैन से एटॉमिक मास, वी कैन से एटॉमिक वेट, नो प्रॉब्लम्स. ओके, तो केमिस्ट्री के अंदर मास और वेट में कोई फर्क नहीं. ओके, नाउ what could you say about these two terms as amount and mass? Mass is the weight of the substance and amount is the number. Mass is the mass of the substance. Seedhi baat hai, weight kyun chipka raha hai zabardasti. Mass is the mass of the substance. Mass exactly means the amount of matter, the quantity of matter in a particular substance, that is called mass. Mass as such definable quantity nahi hai. Kai fundamental quantities hote hain jaise mass, length, time, they can't be defined. They are defined with respect to something. तो इनको define नहीं किया जाता. तो mass can't be defined. But we understand what is mass. और अगर मैं किसी से पूछता हूँ कि आखिर mass कैसे explain करोगे, तो मैं एक थोड़ा सा example देता हूँ कि आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, आपके सर के ऊपर एक पतले से धागे से एक पत्थर बंधा हुआ है. ठीक है, उस धागे को काट दिया जाता है, पत्थर आपके सर पे गिरता है, आपको चोट लगती है. अब आपको जितनी ज़्यादा चोट लगेगी उस पत्थर का उतना ज़्यादा मास. सिंपल. Now you understand what is mass. Jitni zyada chot, utna zyada mass. Is it clear? To ye hai mass. Now, mass to maine aapko samjha diya. What is the meaning of amount? Are quantity to quantity hai, wo to mass bhi hota hai, wo mass bhi, volume bhi hota hai, wo to amount bhi hota hai. Wo to sab quantities hai. Wo quantity represent karne ke tareeke hai. मास एक अलग तरीका है क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने का, वॉल्यूम एक अलग तरीका है क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने का, अमाउंट भी एक तरीका है. यहां तक कि क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम चार्ज भी यूज कर सकते हैं, नंबर यूज कर सकते हैं. इज इट क्लियर? एनर्जी यूज कर सकते हैं, बहुत कुछ यूज कर सकते हैं हम क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए. उस रिप्रेजेंटेशन के तरीके में एक तरीका है अमाउंट. अमाउंट क्या? What is amount? Measurement of numbers. Then why could you not talk about billion, trillion? Why do we need to define another quantity called amount? Why was it necessary to define another quantity called amount? It's a quantity, of course. It's a way to represent quantity. Mass bhi ek quantity represent karne ka tarika hai, volume bhi hai, charge bhi hai, एनर्जी भी है. तो अमाउंट की क्या जरूरत है? बोलो. चलो एक एग्जांपल देता हूं, तो बहुत सिंपल सा एग्जांपल है. लेट अस से दैट नारायणा इंस्टीट्यूट सेज दैट वी आर गेटिंग अ वेरी गुड रिजल्ट दिस ईयर, सो एवरी स्टूडेंट इज गोइंग टू गेट स्वीट्स. ठीक है, अब स्टूडेंट कहते हैं सर स्वीट्स क्या दोगे, मिठाई की जगह चॉकलेट दे दो. और मजेदार बात पता है क्या है, द कॉस्ट ऑफ अ स्वीट, एक लड्डू की जो कॉस्ट है उतनी ही एक चॉकलेट की कॉस्ट है. यू डोंट रियलाइज इट, बट दैट्स अ फैक्ट. क्लियर? इनफैक्ट कई जगह तो लड्डू ज्यादा कॉस्टली पड़ेगा, अच्छी क्वालिटी का अगर हुआ तो. सो द मैनेजमेंट एग्रीज, वो कहते हैं चलो ठीक है सस्ते में काम निपट जाएगा. देन दे डिसाइड विच चॉकलेट वी नीड टू डिस्ट्रीब्यूट. दे हैव टू ऑप्शंस. वन, दे कैन डिस्ट्रीब्यूट 5-star chocolates and they can distribute perks. For example, we consider ki perk or 5-star chocolate ki jo packing hai, perk ki packing is 15 grams and 5-star is 20 grams.
Okay. They buy everything in terms of kgs. The Perk and 5 Star both have, for example, same cost per kg. Clear? Now, which chocolate do you think the management will buy? Perk or 5 Star? No, they would buy Perk. Don't you understand? Perk ki packing kitne ki hai? 15 grams. 5 Star ki kitni hai? 20 grams. If they buy 3 kgs of any of these chocolates, which of these packings would be more? Perk. Would they distribute 2 packings to per person or 10 packings? Or they are going to wait and distribute it to you? They are going to distribute 1 pack to each of you. Don't you understand that? क्या आप जब कोई सामान उठाते हो तो वो आप एक सामान उठाते हो या तुम उसको वे करके उठाते हो कि इतना वेट है तो इतना उठाएंगे हम एक एक उठाते हो ना कभी तुमने ये रियलाइज किया कि काजू बर्फी क्यों क्यों डिस्ट्रीब्यूट होती है जब भी कहीं पे डिस्ट्रीब्यूट करने की बारी आती है काजू की बर्फी क्यों डिस्ट्रीब्यूट इट्स वन ऑफ द कॉस्टलीस्ट स्वीट फिर भी वो डिस्ट्रीब्यूट होती है क्यों क्योंकि उसकी जो पैकिंग है उसका एक एक जो पीस है उसका वेट कम है एक काजू कट की उसमें डब्बे के अंदर पूरी क्लास निपट जाती है दो दो क्लास निपट जाती है लेकिन लड्डू अगर ब्रेक अगर डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो वो लड्डू अबे लड्डू तो पता नहीं वो कितना कॉस्टली पड़ता है क्योंकि उसकी क्वांटिटी उसका जो यूनिट है वो बड़ा है क्या डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वो पर्क्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे क्योंकि 3 किलो के अंदर दे आर गोइंग टू गेट हाउ मेनी 200 पर्क्स On the other hand, if they are going to distribute 5 stars, they are going to get 155 stars. For the same mass, Perk has a larger amount because it is capable of satisfying more number of students. So amount-wise, Perk is more. Mass-wise, Perk and 5 star are same. समझ आया अमाउंट में फर्क मास इज द क्वांटिटी द मैटर कंटेन्ड इन द सिस्टम अमाउंट इज हाउ मच वर्क इट कैन डू हाउ मच इट कैन सैटिस्फाई हाउ मच रिजल्ट इट कैन गिव दैट इज अमाउंट समझ आई है बात छोटी सी एग्जाम्पल समझ में आया लेकिन हाँ इसमें एक ट्विस्ट है अब लड़स से स्टूडेंट अड़ जाते हैं कि सर आपने तो हल्के वाली पर्क दे दी हमें तो भारी वाली चाहिए थी अब दो दो पर्क दो ठीक है देन सडनली फॉर द सेम मास द अमाउंट ऑफ पर्क बिकम्स हाफ क्योंकि द यूनिट साइज हैज इंक्रीज्ड रादर देन डिफाइनिंग 1 पर्क एज अ यूनिट वी डिफाइन 2 पर्क एज अ यूनिट नाउ दैट यूनिट बिकम 30 ग्राम्स And effectively, I don't have 200 units, I have only 100 units. So, वहाँ पे 5 star में amounts आता होगा. समझ आ रही है बात? Same चीज, same mass, and suddenly, by definition, amount change होता चला जा रहा है. Is it clear? Yes, sir. समझ आया amount का मतलब? तो amount कोई number नहीं है. अमाउंट उसकी इफेक्टिविटी है हाउ इफेक्टिव दैट क्वांटिटी इज मोर इफेक्टिव इट बिकम्स मोर अमाउंट इट हैज लेस इफेक्टिव इट बिकम्स लेस अमाउंट इट हैज इररिस्पेक्टिव ऑफ द मास मेनी अ टाइम्स इट माइट हैपन दैट द स्मॉलर मास सब्सटेंस इज हैविंग मोर अमाउंट द लार्जर मास सब्सटेंस हैज अ लेसर अमाउंट And of course, equal भी हो सकता है लार्जर मास में ज्यादा अमाउंट भी हो सकता है डिपेंडिंग ऑन द सब्सटेंस तो मास से आप अमाउंट प्रिडिक्ट नहीं कर सकते एक तरीके से कर सकते हो अगर आपको कॉन्स्टेंट यूनिट बता दिया भाई ये यूनिट है इसका मास ये है तो बताओ कितना अमाउंट है तो मास से अमाउंट निकल जाता है अमाउंट से मास निकल जाता है बट इट इज नॉट वन एंड द सेम थिंग दे आर डिफरेंट इज दैट क्लियर थोड़ा सा फर्क समझ में आया सो अमाउंट रिलेट्स टू द इफेक्टिविटी ऑफ द क्वांटिटी द एक्सटेंट ऑफ द पर्पस बीइंग सॉल्व
More extent of the purpose is solved, more is the amount irrespective of the mass. Okay? So amount doesn't refer to simply a number. Yes, हम जनरली अमाउंट को नंबर्स में रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि यहां पर भी मैंने जो एग्जांपल लिया था तो मैंने ये बताया था कि इतने स्टूडेंट को सैटिस्फाई कर रहे हैं तो ज्यादा अमाउंट है नंबर. लेकिन इट इज नॉट अ सिंपल नंबर, इट इज द नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एंड कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स नीड टू बी डिफाइंड. ये बात समझ में आई? अमाउंट समझ में आया क्या मतलब है उसका? ठीक है. अब मैं वैसे इस बात में बड़ा, मैं खुद बहुत बड़ा कंफ्यूज हुआ था. मैंने कहा जब मास से काम चलता है तो जबरदस्ती एक क्वांटिटी क्यों? फालतू कॉम्प्लिकेशन. जितनी बार चीजें जितनी ज्यादा डिफाइन करते हैं उतनी याद भी रखनी पड़ती है भाई. ये थोड़ी ना कि आप डिफाइन किए जा रहे हो याद कर नहीं रहे हो, वो तो चलेगा नहीं ना. अब इसका रीजन समझ में आया, ये है अमाउंट. क्लियर? अमाउंट का यूनिट, दे हैव डिफाइंड द फंडामेंटल यूनिट ऑफ अमाउंट एज मोल. कई बार केमिस्ट्री के अंदर ऐसा होता है यार, बड़े फालतू की वर्ड्स ले आते हैं, पता नहीं कहां कहां से शब्द ले आते हैं, कोई शब्द कहीं से ले आते हैं, कोई शब्द कहीं से ले आते हैं. बट एक्चुअली दीज वर्ड्स हैव द मीनिंग व्हाट दे आर यूज्ड फॉर. मोल इज मीनिंग अ कलेक्शन, अ कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स इज कॉल्ड अ मोल. तो दैट इज द लिटरल मीनिंग ऑफ इट. तो दैट्स व्हाई अ कलेक्शन नीड्स टू बी नेम्ड अ मोल. इज दिस क्लियर? ठीक है. अब जब उन्होंने सोचा कि आखिरकार मोल को क्या डिफाइन करें, केमिस्ट्री वर्क्स बाय डेफिनेशंस, केमिस्ट्री वर्क्स की तुम इसको क्या मानते हो उसके हिसाब से वो चीज हो जाती है. तो जब मोल को डिफाइन करने की बात आई तो उन्होंने ये सोचा कि भाई एटम मॉलिक्यूल्स पार्टिकल्स दे आर वेरी स्मॉल, वेरी वेरी स्मॉल. इनफैक्ट अगर मैं बिलियन पार्टिकल्स लेता हूं तो वो भी नॉन मेजरेबल क्वांटिटी है, उसको मेजर नहीं कर पाओगे, इतना कम होता है वो बिलियन पार्टिकल्स की. सो व्हाट दे सेड वाज कि लेट अस रिलेट this mole with a atomic property or a more fundamental property. So what they decided was ki jo bhi atomic mass of the substance hai hum uske utne gram le lete hain, uske utne gram mein jitne particle honge usko hum one mole define karte hain. And it so happens that if you take the mass of the substance in grams numerically the same as its atomic mass in U, then the number of particles turns out to be the same. And hona bhi chahiye tha. Iske saath hi unhone mole ki definition di. Right it? Mole. It is the amount of substance. It is the amount of substance. अब ये सब्सटेंस कुछ भी हो सकता है, एटम्स वो एलिमेंट हो सकता है, कंपाउंड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. अमाउंट ऑफ सब्सटेंस इन ग्राम, नहीं सॉरी, इट्स द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच कंटेन्स, इट्स द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच कंटेन्स द सेम नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स. इट इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच कंटेन्स the same number of constituent particles as is the number of atoms, as is the number of atoms in 12 grams, as is the number of atoms in 12 grams of carbon 12 isotopes. ठीक है? That is what we term as a मोल. क्लियर? आगे लिखिए. बाय कैलकुलेशन द अप्रोक्सीमेट नंबर
enamel is 6.022 into 10 raised to the power 23 particles. ठीक है, ये एक कैलकुलेशन और ये जो नंबर यहां पे लिखा हुआ है दिस इज एन अप्रोक्सीमेट नंबर, दिस इज नॉट एन एग्जैक्ट नंबर. इसके आगे बहुत सारे नंबर, इट इज अ 23 डिजिट नंबर, तो आगे के बहुत सारे 20 डिजिट इसमें बचे हुए हैं. इज इट क्लियर? अब मोल को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले आपको ये डिफाइन करना पड़ेगा कि आप कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल ले क्या रहे हो. देखिए, टू डिफाइन अ मोल द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल, द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल हैज टू बी डिफाइंड. To define a mole, the constituent particle has to be defined. Okay? Change in the constituent particle. Change in the constituent particle would change the amount. Change in constituent particle would change the amount even if mass is the same. For example, अगर मैं ऑक्सीजन के एटम्स की बात करता हूं तो वन मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम्स वुड बी डिफरेंट एंड वन मोल ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल वुड बी डिफरेंट. तो एक गिवन क्वांटिटी ऑफ ऑक्सीजन के अंदर अगर गिवन मास ऑफ ऑक्सीजन में कोई पूछता है कितने मोल एटम है तो वो कोई और क्वांटिटी आएगी, कितने मोल मॉलिक्यूल है वो कोई और क्वांटिटी आ जाएगी. तो इसलिए जब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कोई पूछता है एक मोल चाहिए मुझे, अबे एक मोल किसका, डिपेंडिंग ऑन दैट दैट वुड बी चेंज, किसका वो इंपॉर्टेंट. मास फाइन इनफ, 10 किलो चाहिए, ठीक है 10 किलो चाहिए, ऑक्सीजन ले लो, हाइड्रोजन ले लो, सोडियम ले लो, सब एक ही, बट 10 मोल सबके बराबर है. इज इट क्लियर? कोई कंफ्यूजन? अब आगे लिखिए, द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कुड बी द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कुड बी एटम मॉलिक्यूल, द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कुड बी एटम मॉलिक्यूल, फॉर्मूला यूनिट इलेक्ट्रॉन्स, protons, neutrons, apples, bananas, mangoes, dust particles, human beings, noses, ears, eyes, damn it anything. कहने का सीधा सीधा मतलब ये. तो आप constituent particle define करोगे उसके बाद mole define होगा. जब तक constituent particle define नहीं करोगे mole define नहीं होगा. Is this clear? ठीक है, तो ये हमने मोल समझा कि होता क्या है मोल. अच्छा, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो तो बताना ही भूल गया, मोल इज द यूनिट ऑफ अमाउंट, मोल इज द यूनिट ऑफ अमाउंट, द एसआई यूनिट, द स्टैंडर्ड यूनिट, द जनरल यूनिट, एनी डैम यूनिट, इट्स मोल. एक ही यूनिट है हमारे पास अमाउंट, मोल इज द यूनिट ऑफ अमाउंट. ठीक है, अब हम बात करते हैं एक मोल इसके बराबर. अच्छा, एक चीज छोटी सी, यहां पे दो लाइनें नहीं तीन लाइनें इक्विवेलेंट. व्हाट द डिफरेंस बिटवीन इक्वल एंड इक्विवेलेंट? अप्रोक्सीमेट नहीं बोला मैंने,
अप्रॉक्सीमेट का सिंबल तीन लाइनें नहीं होती, ऐसे होता है, ये सिमिलर टू होता है, ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू होता है, ये दोनों करीब करीब आइडेंटिकल यूसेज में यूज हो जाते हैं। ये अलग सिंबल था, इसका मतलब है इट विल ऑलवेज रिमेन द सेम। समझा लिए इक्वल टू आसपास होता है, अब इक्वल टू अप्रोक्सीमेट हो गया। क्या मैथमेटिक्स में ये सिंबल लगाया जा सकता है कभी भी? ये तो सिंबल आपने कभी कभी यूज किया होगा, वो कभी यूज नहीं किया, क्यों? यूज करना चाहिए था ना। यार ये अप्रोक्सीमेट नहीं है, इक्विवेलेंट हैज नथिंग टू डू विद अप्रोक्सीमेट, इसलिए बोला है मैंने तुम्हें, ये अप्रोक्सीमेट दिमाग से निकाल दो, इक्विवेलेंट हैज नथिंग टू डू विद अप्रोक्सीमेट, इक्विवेलेंट इज इक्वल, उसमें कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं है। ए इज इक्विवेलेंट टू बी मतलब कि ए इज इक्वल टू बी, लेकिन इक्वल को क्यों यूज नहीं कर रहे वो सवाल है। अप्रोक्सीमेट से इसका कोई मीनिंग नहीं है, कोई लिंक नहीं है अप्रोक्सीमेट से। व्हाट इक्विवेलेंट? अरे मेरे भाई मैं अभी और भी बहुत कुछ लिखूंगा इस सिंबल के साथ, मैं इस सिंबल का मतलब पूछ रहा हूं, इस एक्सप्रेशन का मतलब नहीं पूछ रहा। तुम्हें पता है ये सिंबल का मतलब इक्विवेलेंट है, मैं इक्विवेलेंट और इक्वल में डिफरेंस पूछ रहा हूं। मैं इन दो चीजों में डिफरेंस पूछ रहा हूं। एम आई क्लियर विद द क्वेश्चन? डू यू अंडरस्टैंड वन थिंग? तुम्हारी प्रॉब्लम ये नहीं है कि आंसर क्या देना है, तुम्हारी प्रॉब्लम ये है कि क्वेश्चन ही नहीं समझ रहे हो। What's the difference between equal and equivalent? And हाँ, जो नए स्टूडेंट बैठे हुए प्लीज डोंट से वी वर एब्सेंट इन द लास्ट क्लास बिकॉज दिस इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ द लास्ट क्लास, दिस इज एन इंग्लिश क्वेश्चन एंड यू हैव टू आंसर मी। बोलो, ये जो टॉपिक शुरू हो रहा है इसमें कोई स्टूडेंट ये नहीं कह सकता कि हम पिछली क्लास में नहीं थे, क्योंकि इस टॉपिक में उस पिछली क्लास का कोई लिंक ही नहीं है। बोलिए, अब सुनो ध्यान से, हैव यू एवर यूज्ड द वर्ड इक्विवेलेंट? मैंने तुमसे कुछ सेंटेंसेस बनवाए थे ना फेज वर्ड के, चलो मेक द सेंटेंस ऑफ इक्विवेलेंट वर्ड, जल्दी करो, देखें तो सही आपको अंग्रेजी कितनी आती है, केमिस्ट्री तो खैर छोड़ो, शुरू करो। इक्विवेलेंट वर्ड सुना है या नहीं सुना? सुना है? सेंटेंस बनाओ, बनाओ सेंटेंस अगर इक्विवेलेंट वर्ड सुना है तो। दूसरी कॉपी क्यों खोल दी? इसमें कहां से ढूंढेगा, इसमें नहीं है, इसी में बना, कोर्स में है क्या? हंस क्यों रहा है? किस बात की हंसी थी? खुद ही हंसते हो, खुद ही को नहीं पता होता हंसे क्यों। हाँ जी, मेक द सेंटेंस यूजिंग द वर्ड इक्विवेलेंट। एक एग्जाम्पल देता हूं, द मैनेजर सेज दैट इफ यू वॉन्ट टू टेक द एम्प्लॉय फ्रॉम मी और मे बी सम एम्प्लॉय लेट्स से एक्स वाई जेड एम्प्लॉय फ्रॉम मी, देन यू हैव टू गिव मी एन एम्प्लॉय इक्विवेलेंट टू हिम। हर्ड ऑफ दिस सेंटेंस? इफ यू वॉन्ट टू टेक दिस पर्टिकुलर एम्प्लॉय फ्रॉम मी यू हैव टू गिव एन एम्प्लॉय इक्विवेलेंट टू हिम। इक्वल नहीं, इक्विवेलेंट। नाउ यू आर थिंकिंग ऑफ इट, और भी बहुत कुछ हो सकता है। हाई एम्प्लॉय की क्वांटिटी होती है, मतलब कि दैट टू एम्प्लॉयज मस्ट वे द सेम, फिर क्या बात है? इक्विवेलेंट का मतलब क्या है यहां पे? ये मैंने तुम्हें एक सेंटेंस दिया, ठीक है, लाइक वी कुड से दैट फाइन, हमारे पास है
कोई लेट्स से माय डॉटर सेज टू मी कि पापा आप देखो मुझे वो चॉकलेट नहीं दिलवा रहे हो या आप मुझे ये पर्टिकुलर गिफ्ट नहीं दिलवा रहे हो, आई नीड एन अ गिफ्ट इक्विवेलेंट टू दैट गिफ्ट. यू माइट हैव सेड दैट टू योर पेरेंट्स वन और द अदर टाइम. आपने उस चीज के लिए मना किया मुझे उसके इक्विवेलेंट चीज चाहिए. इक्वल बोल पाओगे उस जगह? इक्विवेलेंट. अब तुम्हारे दिमाग में इक्विवेलेंट की एक डेफिनेशन होगी. इक्विवेलेंट का मतलब मे बी द प्राइस नॉट बी द सेम, ठीक है, या फिर या मैं उससे वही काम कर सकूं उसके जैसा. इक्विवेलेंट मीन्स मस्ट बी सेम इन अ पर्टिकुलर प्रॉपर्टी. वो जरूरी नहीं एफिशिएंसी हो, वो कोई भी एक प्रॉपर्टी हो सकती है. जैसे कि अगर आप कोई गिफ्ट लेते हो, मुझे वो गिफ्ट नहीं दिलवाया ना, मुझे उसका इक्विवेलेंट गिफ्ट चाहिए. मे बी यू हैव इन योर माइंड कि उतने प्राइस का गिफ्ट चाहिए, ठीक है. एक कैरेक्टरिस्टिक सेम है, वो बाकी दो बहुत अलग अलग चीजें हो सकती है. हो सकता है कि इट वुड बी समथिंग लाइक आई वांट टू गेट अ बाइक एंड और आई वांट टू गेट अ फोन. अब मुझे बाइक नहीं दिलवा रहे ना 50,000 रुपए की, तो मुझे 50,000 रुपए का फोन दिलवाओ. सवाल वही है ना, इक्विवेलेंट. अबे ये फोन ना तेरी बाइक के बराबर है, ये भी सेंटेंस होता है, ठीक है. अब जैसे मैं अपनी बेटी को अक्सर बोलता हूँ, मेरी बेटी कभी कभी उसके दिमाग में चढ़ जाता है मुझे आईफोन चाहिए पापा. नहीं आता है, तुम्हारे दिमाग में भी आता होगा मुझे आईफोन चाहिए, आईफोन 7 चाहिए. छोटी मोटी बातें तो करते हैं ना बच्चे आजकल, तुम बड़े प्यार से समझाते हो, बेटा देखो तुम्हें आईफोन 7 चाहिए, कितने का है. पहली बात, डू यू अंडरस्टैंड, मैं तुम्हारे लिए खरीद सकता हूँ. एक बार बोल दिया नहीं खरीद सकते, मगर फिर बात ही खत्म हो गई. जब खरीद नहीं सकता तो फिर प्रॉब्लम क्या है, खत्म हो गई बात. नहीं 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 खरीद सकते हो. मैंने कहा अच्छा अब बात आई, अब आगे खरीद सकता हूँ? हाँ खरीद सकते हो. तो बताओ तुम्हें क्या चाहिए? एक तुम्हारा आईफोन है, कितने का है? 70,000, 75,000, ऐसे ही है ना रेट. 75,000 मान लेते हैं, आईफोन 7 बेस्ट वैल्यू. कोई भी फोन ले लो बेस्ट टू बेस्ट, इंडिया में 75,000 का ही आ जाएगा. 1.5-2 लाख वाले फोन हमें क्या करने हैं, आते हैं, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आते, ठीक है. ओके एक आईफोन है. अच्छा अब मेरी बेटी म्यूजिक में है, तो मैं उससे पूछता हूँ कि ओके फाइन, तुम्हारे पास म्यूजिक में क्या क्या है? पहला जवाब, मेरे पास गिटार है. मैंने कहा चलो उसके कॉस्ट लगाओ, कितने का है? 20,000, गुड. मेरे पास वायलिन है, कितने का आया? 42,000, ओके गुड. तुम्हारे पास और क्या है? पियानो है, कितने का आया? 1,75,000. यस शी हैज़ ऑल थ्री थिंग्स. मैं कहा जोड़ो जरा उनको. जोड़ लिया, जोड़ लिया ना. हाँ अब बताओ आईफोन चाहिए? एंड देन शी सडनली रियलाइजेस आईफोन से क्या होगा, आईफोन तो कॉमन है. जब भी कोई बकवास करता है उसके सामने कि मेरे पास आईफोन है, हट, क्या करेगा आईफोन का? ये देख ये चीजें आ कंपेयर कर, मच मोर दैन इक्विवेलेंट्स. फर्क पड़ा? रीजन एक और बड़ा प्यार से समझा देता हूं. आईफोन इज समथिंग दैट आईफोन डज एवरीथिंग, डजंट टेल यू एनीथिंग, डजंट टीच यू एनीथिंग. आईफोन यूज करना हर किसी के बस की बात है, लेकिन पियानो तुम 5 लाख का भी ले लोगे, यूज करना तो तुम्हें ही आता है. अब समझ में आया एक तुझे? ऐसे अब वो कभी मुझसे मांगती नहीं थी, उसने एक बात बोली अच्छा पापा फीचर फोन ही दे दो. हाँ बेटा वो ले दो, उसके पास फीचर फोन है, वो बटन वाले फोन होते हैं ना पुराने वाले, वो दे दिया उसको कि बेटा कहीं भी जाओगे तुम इसे लेके जाओ, कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम नहीं आएगी. बट एंड्रॉयड या आईफोन नहीं लेके दूंगा. इक्विवेलेंट, समझ आ रही है बात इक्विवेलेंट की? ये मैंने तुम्हें इसलिए बताया कि यू माइट हैव दैट काइंड ऑफ अ टेंडेंसी. बाइक, फोन बेटा, फोन इज नॉट समथिंग विच एनहांसेस यू. ऐसी कोई चीज जो कोई भी यूज कर सकता है, जो आपकी बेनिफिट नहीं कर रहा उसे खरीदे. जो चीज पैसे से खरीदी जा सकती है उसकी कोई वैल्यू थोड़ी ना होती है. दैट्स यूजलेस. एनीथिंग विच कैन बी बॉट विद मनी डजंट
deserve to be bought until unless required. सर मेरे पास भी कीबोर्ड है. कीबोर्ड है ना, यूज करते हो? मेरा ट्रेनिंग वाले स्टूडेंट से भी ग्रेड 4 है. मेरी बेटी भी ग्रेड 4 कर चुकी है. वायलिन पियानो दोनों से कर चुकी है. अब वो 5th देने वाली है. And she is in 9th. Okay, forget it. Competition nahi karo. Competition ki baat nahi hai. And that in this way I can say you are equivalent to her. Equivalent. Samajh aaya? Meaning of equivalent. Now, chalo. To ye equivalent I hope aapke dimag mein ghus gaya. Ab जब हम यहां पे इसमें, अब तुम्हारा ये सवाल हो सकता है कि आखिरकार मैं इसमें तीन लाइनें क्यों डाल रहा हूं. मैं इक्वल भी तो डाल सकता हूं. वन मोर इज इक्वल टू 6.022 × 10²³ पार्टिकल्स. प्लीज अंडरस्टैंड, अगर दो क्वांटिटीज में डायमेंशन डिफरेंट है, वन मोल इज द यूनिट ऑफ क्वांटिटी, 6.022 × 10²³ इज नंबर, दोनों के डायमेंशन डिफरेंट है, दे हैव वन थिंग कॉमन दैट वन मोल हैज दैट मेनी नंबर ऑफ पार्टिकल्स. एक चीज कॉमन है, बाकी सारी चीजें डिफरेंट है ना. तो जब एक चीज कॉमन होती है then the term is equivalent, not equal. अब मैं ये थोड़ी कह सकता हूं he is my daughter. I can't say that because he is not, but I can say he is equivalent to my daughter because both of them have cleared 4th grade. Is it clear? The equivalent is a particular characteristic. Equal is everything. ठीक है? Is it clear? It is something like saying you are equivalent to my daughter or you are my daughter. That's the difference between equal and equivalent. Is it clear? So यहाँ पर इसलिए हम हर जगह three lines use करेंगे क्योंकि the quantities which we have different dimensions. Same different dimensions हम equal नहीं कह सकते. Clear? तो अब one mole की हमने बात कर ली. So we can have a mole of different substances. किसकी डेस्क पर मोल का डस्टर है? अबे मिटाया था. अभी दिखेगा यहीं पे. ये वहां पे भी लिखा हुआ था मैथ्स. ओके नाउ अब हम बात करेंगे डिफरेंट क्वांटिटीज डिफरेंट चीजों के मोल्स निकालने की कोशिश करेंगे. जैसे कि अब हम बोलते हैं वन मोल एटम. When we say one mole atom, it is equivalent to, one mole atom is equivalent to 6.022 × 10²³ atoms. ठीक है? जब हम atom की बात करते हैं, atom is unique to an element. So, but obvious atom is to be defined with terms of an element. So, 6.022, these many atoms are going to be, it is same as the mass of element in grams, numerically equal to its atomic mass in U, the unified mass. For example, अगर हम कार्बन के मोल की बात करते हैं तो कार्बन का मोल इज गोइंग टू बी 12 grams. उसका एटॉमिक मास इज 12 U. So we are going to take 12 grams of carbon and that is going to be one mole of it. Agar oxygen ki baat karte to oxygen ka atomic mass is 16 U. So we are going to take 16 gram of oxygen. Clear? Acha numerical equal to ka bhi ek example de sakta hu. Jaise ki agar aapka birthday hai, birthday ko aapke samne candles lagayi jati hain, to the number of candles is numerically the same as the number of years you have lived plus 1. When you blow off the candles, you blow off those candles the which are numerically the same as the number of years that you have lived.
पर हर कैंडल एक साल थोड़ी ना, न्यूमेरिकली द सेम बट ऑफ कोर्स डिफरेंट क्वांटिटीज. तो 12 ग्राम ऑफ कार्बन इज नॉट इट्स एटॉमिक मास, 12 ग्राम ऑफ कार्बन इज इट मोलर मास, मोल का मास है, ठीक है. और 12 दोनों में नंबर कॉमन है, तो इसलिए उसको न्यूमेरिकली इक्वल बोलते हैं या न्यूमेरिकली द सेम. इज इट क्लियर? ठीक है, ये जो क्वांटिटी है इसे ग्राम एटॉमिक मास कहा जाता है, इसे ग्राम एटम भी कहा जाता है, इसे मोलर एटॉमिक मास कहते हैं. एंड फॉर द सब्सटेंसेस वेयर एटम इज द डिफॉल्ट कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल, जैसे कि मैंने आपको एटम की डेफिनेशन दी थी, मैंने आपको बताया था कि एटम इज द डिफॉल्ट कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल फॉर ऑल दोज एलिमेंट्स वेयर मॉलिक्यूल कैन नॉट बी डिफाइंड. फॉर एग्जाम्पल ऑल द मेटल्स, कार्बन, सिलिकन, बोरॉन, जिनका मॉलिक्यूल नहीं होता, उन एलिमेंट्स के लिए एटम बाय डिफॉल्ट कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है. तो उन एलिमेंट्स के लिए दिस पर्टिकुलर अमाउंट इज ऑल्सो मोलर मास. तो अगर कोई आपसे पूछता व्हाट इज द मोलर मास ऑफ कार्बन, तो उसको यह कहने की जरूरत नहीं कि हम एटम की बात कर रहे हैं, मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं. इट इज अंडरस्टूड कार्बन के लिए एटम ही उसका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है. तो मोलर मास ऑफ कार्बन इज 12 ग्राम्स, नो कंफ्यूजन विद दैट. मोलर मास ऑफ बोरॉन इज 9 ग्राम्स और 11 ग्राम्स डिपेंडिंग ऑन विच आइसोटोप वी आर टॉकिंग अबाउट. 11 ग्राम्स होता है वैसे बोरॉन, ठीक है. मोलर मास ऑफ सिलिकन इज 28 ग्राम्स. फाइन ना? इज इट क्लियर? क्योंकि उनका एटम ही उनका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है. जैसे कि मोलर मास ऑफ किसी भी मेटल, अगर सोडियम बोलते हैं 23 ग्राम्स, पोटेशियम बोलते हैं 39 ग्राम्स, कैल्शियम बोलते हैं 40 ग्राम्स, क्योंकि मेटल्स का एटम ही उनका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होता है. तो मोलर मास इसलिए डिफाइन हो जाता है. इज दैट क्लियर? ठीक है. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात जो कंफ्यूज करती है स्टूडेंट को, वैसे IIT में तो खैर नहीं करेगी, IIT में ऐसा फालतू का सवाल नहीं आएगा, लेकिन नारायणा इंस्टीट्यूट में वो आता है, वो ये ग्राम एटम, 5 ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन. अब बंदा कहता है यार 5 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन बोल दो, ग्राम एटम बोलने की क्या जरूरत है? बट वो 5 ग्राम एटम का मतलब ये, ग्राम एटम डज नॉट मीन 5 ग्राम्स ऑफ ऑक्सीजन, इट मीन्स 5 मोल ऑफ ऑक्सीजन. तो ग्राम एटम इज अनदर वर्ड विच इज यूज फॉर 1 मोल ऑफ एटम. इज इट क्लियर? उसमें कंफ्यूज मत होना, ये कंफ्यूजन वाला टॉपिक है, आई डू एग्री, बट याद रखना. इज इट क्लियर? तो ये हमने ग्राम एटम की बात की, मोल की बात की. इसको सारा टेप लो, टेप लिया, टेपो फिर देखो. अब इसी तरीके से हमारे पास हो सकता है 1 मोल मॉलिक्यूल्स. ऑब्वियसली 6.022×10^23 मॉलिक्यूल्स. अब जब मॉलिक्यूल की बात करें तो प्लीज अंडरस्टैंड कि मॉलिक्यूल एक एलिमेंट का भी हो सकता है, कंपाउंड का भी हो सकता है. तो आई कैन नॉट यूज द वर्ड एलिमेंट हियर और अ कंपाउंड हियर, आई हैव टू यूज द वर्ड सब्सटेंस. The mass of the substance in grams numerically equal to its atomic ki jagah molecular mass in unit. Okay? So this would be called gram molecular mass. It can be called gram molecule. अच्छा, मोलर मॉलिक्यूलर मास की हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर किसी सब्सटेंस का मॉलिक्यूल डिफाइन हो सकता है तो मॉलिक्यूल बाय डिफॉल्ट is the constituent particle. So it is always the molar mass.
ठीक है, अगर आपसे कोई मोलर मास ऑफ ऑक्सीजन पूछता है, ऑक्सीजन इज अ गैस, उसका कॉन्स्टेंट पार्टिकल उसका मॉलिक्यूल है, तो मोलर मास ऑफ ऑक्सीजन इज नॉट 16, इट इज 32. इज इट क्लियर? ऑक्सीजन एटम पूछता है तो अलग बात है, अगर ऑक्सीजन गैस पूछता है तो इट इज 32. इज इट क्लियर? तो दूसरा भी लिख लो ना अपने आप. अब वेरी ऑब्वियसली यहां पे हमारे पास मोल मॉलिक्यूल्स आ गया, तो हमारे पास वन मोल फॉर्मूला यूनिट भी हो सकता है. फॉर्मूला यूनिट की खास बात है, फॉर्मूला यूनिट कभी भी एलिमेंट्स के लिए यूज नहीं होता, वो हमेशा कंपाउंड के लिए यूज होता है जहां पे मॉलिक्यूल डिफाइन नहीं हो सकता. तो यहां पे जब हम उसकी डेफिनेशन लिखेंगे तो सब्सटेंस वर्ड की जगह कंपाउंड आ जाएगा और मॉलिक्यूलर की जगह फॉर्मूला यूनिट मास आ जाएगा. ठीक है, एंड ऑब्वियसली ग्राम फॉर्मूला यूनिट मास, ग्राम फॉर्मूला यूनिट, अब मोलर एटॉमिक मास मोलर फॉर्मूला यूनिट की बात नहीं है, इट इज मोलर मास, क्योंकि फॉर्मूला यूनिट ही वहां यूज होता है जहां पे अदर कॉन्स्टेंट पार्टिकल कांट बी यूज्ड. इज दैट क्लियर? कोई कंफ्यूजन, कोई प्रॉब्लम? तो एक नन्ना मुन्ना प्यारा सा क्वेश्चन कर लें. देखिए Which of these has more number of atoms? Which of these has more number of atoms? Okay. The first option, 1.6 gram oxygen atoms. Second, 1.6 grams O2 molecules. Third, 1.6 grams O3 molecules. ठीक है, एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन इज 16 U. ठीक है,